Hello student, now we are talking about a thin and thick cylinder which consists in unit 5. Now we are going to discuss thin cylinder. What is thin cylinder? In many engineering applications, cylinders are frequently used to transporting or storing of liquid, gas or fluid. As example, pipes, boiler, storage tank, etc. As we are discussed earlier, these cylinders are subjected to fluid pressure. When the cylinder is subjected to internal pressure at any point on a cylinder wall, three type of stresses are induced on three mutually perpendicular plane. So, cylinder thin or thick cylinder के केस में जो है ये जो तीन तरह के स्ट्रेस इसमें होते हैं, ये तीनों तरह के स्ट्रेस डिपेंड करते हैं उसके डायरेक्शन के हिसाब से. तो मेनली दे आर हुप स्ट्रेसेस, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेसेस एंड रेडियल प्रेशर. एंड वी विल डिस्कस वन बाय वन. फर्स्ट वी कम हुप स्ट्रेस आर सर्कमफ्रेंशियल स्ट्रेस. हुप स्ट्रेस आर सर्कमफ्रेंशियल स्ट्रेस आर द स्ट्रेसेस दिस इज डायरेक्टली अलॉन्ग द टेंजेंट टू द circumferences and tensile in the nature. Therefore, there will be the increase in diameter. Then, the diameter, the strain in diameter, we can say the strain in diameter is subjected to hoop or circumferential stress. So that the change in diameter or the strain in diameter is governed by hoop strain or circumferential strain. Now comes longitudinal strain. Longitudinal stress sigma L. This stress is directly along to the length of the cylinder. This is also tensile in nature and tend to increase the length. Longitudinal stress is governed to the change of length of the cylinder. So the longitudinal strain is governed by the sigma L. Radial pressure. Third one is radial pressure. Radial pressure, it is denoted by PR, pressure at radius. It is compressive in nature. Apart from about two stresses, radial pressure is compressive in nature. Its magnitude is equal to the fluid pressure, and we can say internal fluid pressure on the inside wall and zero on the outer wall if it is open at atmospheric. In some other cases, the cylinder or the pipeline is subjected to external pressure also. In the external pressure, it may be form of soil pressure, pierce pressure, and abandonment pressure, or road pull bridges, and it pressure consists of the external pressure which is subjected to now it comes have a look at that hoop stress sigma c. Hoop stress sigma c so the direction of hoop stress is the tangent to the diameter. As you can say the in the form of hoop stress it act tangentially to the पेरीफेरी ऑफ द सिलेंडर. अब आप इस फिगर में देखेंगे जो हुप स्ट्रेस आपका जो फिगर है हुप स्ट्रेस आप देख रहे हैं सिग्मा सी जो हो रहा है वो आपका टेंजेंट हो रहा है. ये टेंजेंशियली वर्क करता है आपके रेडियस में या फिर सर्कमफ्रेंसिल में, इसलिए इसको हम हुप स्ट्रेस और सर्कमफ्रेंसिल स्ट्रेसेस भी
बोलते हैं। अब सेकंड फिगर अभी आपको दिखने वाला है वो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस का दिखने वाला है कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस का डायरेक्शन कैसा होता है और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस का जो होता है एरिया जिस एरिया में वो एक्ट करता है या इंड्यूज होता है जिस एरिया में लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस वो कौन सा डायरेक्शन हो सकता है। अब देखेंगे हम आगे। नाउ हैव यू लुक एट दैट लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस जैसा कि आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस का जो डायरेक्शन होता है वो अलॉन्ग द लेंथ होता है। तो सिलेंडर का जो लेंथ है अगर टोटल एल लेंथ है जैसा कि मैं अभी आपको बता दे रहा हूँ इसमें कि अगर ये एल लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक एल है तो जो इसमें स्ट्रेस आता है वो अलॉन्ग द लेंथ आता है। तो इसलिए जो होता है ये इसके जो सर्कुलर वाल होते हैं सिलेंडर के उस सर्कुलर वाल के सीधा परपेंडिकुलर जो एक्ट करता है स्ट्रेस वो आपका होता है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। तो इसकी वजह से जो टेंडेंसी हो जाती है सिलेंडर की वो टेंडेंसी होती है कि सिलेंडर जो है लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में स्ट्रेन डेवलप करेगा। अब थर्ड वन है रेडियल प्रेशर। रेडियल प्रेशर जो है आपका वो रेडियल प्रेशर आपके तो रेडियल स्ट्रेस आप देखोगे तो रेडियल स्ट्रेस जो होता है ये टेंजेंट टू द थिकनेस ऑफ द सिलेंडर्स। सिलेंडर के जो थिकनेस होती है उसके टेंजेंट जो होता है या तो आप कह सकते हो हुप स्ट्रेस के जो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगा वो आपका रेडियल स्ट्रेस होगा। रेडियल स्ट्रेस के केस में क्या होता है जो स्ट्रेन डेवलप होता है वो स्ट्रेन होता है इसके थिकनेस में मतलब जो होता है डेल्टा टी थिकनेस इन सिलेंडर। तो ये तीन तरह के स्ट्रेसेस थे जिसकी वजह से जो है सिलेंडर में अलग अलग डायरेक्शन में अलग अलग स्ट्रेन डेवलप होते हैं। अब अगर हम एक एलिमेंट ले लें सिलेंडर के वाल का तो ये अगर तीन स्ट्रेसेस आपको बताए गए हैं ये तीनों स्ट्रेसेस कुछ ऐसे आपके डेवलप होते हैं और तीनों स्ट्रेसेस जो जैसे आपका फिगर में दिख रहा होगा ये तीनों स्ट्रेस का जो डायरेक्शन होता है वो म्यूचुअली परपेंडिकुलर होता है। मतलब आप कह सकते हो थ्री म्यूचुअली परपेंडिकुलर स्ट्रेसेस इज एक्टिंग ऑन अ मेंबर मतलब ट्राई एक्सियल स्ट्रेस सिस्टम पे ये बेस्ड होता है जो आपका सिलेंडर होता है। अब नेक्स्ट आप देखोगे पहले हम बात करते हैं थिन सिलेंडर की। तो थिन और थिक सिलेंडर एक रेशियो होता है थिकनेस और डायामीटर का। कह सकते हो थिकनेस और इंटरनल डायामीटर का एक रेशियो होता है। इस रेशियो के बेस पे हम जो है थिन सिलेंडर और थिक सिलेंडर को अलग अलग डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे थिन सिलेंडर। व्हाट इज थिन सिलेंडर? ए सिलेंडर आर स्पेयर सेल इज कंसीडर टू बी द थिन व्हेन द मेटल थिकनेस इज स्मॉल कंपेयर टू द इंटरनल डायामीटर। इंटरनल डायामीटर के कंपेयर में जब थिकनेस उसकी बहुत स्मॉल हो कितनी स्मॉल हो ये एक रेशियो होता है जो रेशियो को हम बोलते हैं 1/20। तो व्हेन द वॉल थिकनेस टी इज इक्वल टू आर लेस देन द टी/20 तो जब हमारा थिकनेस ऑफ द सिलेंडर
वो डी बाई 20 से कम हो जाए या तो बराबर हो जाए तो आपका जो है वहाँ पे थिन सिलेंडर हम कंसीडर करेंगे। और तो हम बात करेंगे कि जो थिन सिलेंडर जब कंसीडर करते हैं तो थिन सिलेंडर क्या होता है कि थिकनेस अपॉन डायमीटर का जो रेशियो होना चाहिए वो 1/20 के लेस देन होना चाहिए, इक्वल टू होना चाहिए। और ये जो डायमीटर हम लेंगे ये इंटरनल डायमीटर आता है, सिलेंडर लेते हैं। अगर जो रेशियो हुआ तो 1/20 से अगर ज़्यादा हो जाए तब हम क्या करेंगे, इसको थिक सिलेंडर कंसीडर करते हैं। मैग्नीट्यूड ऑफ द रेडियल प्रेशर इज वेरी स्मॉल कंपेयर टू अदर टू स्ट्रेसेस इन केस ऑफ थिन सिलेंडर एंड हेंस इट इज निगलेक्टेड, इट कैन बी निगलेक्टेड। क्योंकि आपको पहले भी डिस्कस आपसे हो चुका है कि जो रेडियल प्रेशर होता है वो अलॉन्ग द टेंजेंट टू द थिकनेस, तो जब टेंजेंट टू द थिकनेस होगा तो एक सफिशियंट या फिर एक मैग्निफिकेंट क्वांटिटी में होना चाहिए थिकनेस। अब थिन सिलेंडर के केस में जो होता है थिकनेस बहुत ही स्मॉल होता है, तो इसे जो होता है रेडियल प्रेशर वहाँ पे निगलेक्ट किया जा सकता है। तो जो थिन सिलेंडर होता है वो बेसिकली सब्जेक्टेड होता है बाई एक्सियल स्ट्रेसेस सिस्टम पे। अब आगे देखेंगे अगली स्लाइड में। अब यहाँ पे आपको फिगर में दिख रहा होगा कि लॉन्गिट्यूडनल इसका स्ट्रेस कौन सा है और लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस कौन सा है और सरकमफेरेंशियल स्ट्रेस या पूप स्ट्रेस का डायरेक्शन कौन सा है और थिकनेस इसकी क्या है, इस फिगर में आपको दिख रहा होगा। द स्ट्रेसेस एक्टिंग ऑन अलॉन्ग द सरकमफेरेंसेज ऑफ द सिलेंडर इज कॉल्ड सरकमफेरेंशियल स्ट्रेसेस, वेयर एज द स्ट्रेसेस एक्टिंग अलॉन्ग द लेंथ ऑफ द सिलेंडर दैट इज द लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन इज नोन एज लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, जैसा कि पहले भी हम चर्चा कर चुके हैं। अब हम देखेंगे कि जो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस हो या फिर हुप स्ट्रेस है उसका मैग्नीट्यूड एग्जैक्टली कितना होगा इन द टर्म ऑफ डायामीटर, इन द टर्म ऑफ थिकनेस एंड इन द टर्म ऑफ इंटरनल फ्लूइड प्रेशर। तो पहले हम देखेंगे कि स्ट्रेसेस जो इंड्यूज हो रहे हैं वो उसका रीजन क्या है। तो स्ट्रेसेस इंड्यूज होने का रीजन आपको पता है, जो सिलेंडर में इंटरनल जो फ्लूइड प्रेशर होता है उसकी वजह से जो है स्ट्रेसेस इंड्यूज होते हैं। तो एक स्ट्रेसेस की एक लिमिट होती है, उसके बाद अगर प्रेशर इंड्यूज होता है प्रोड्यूस होता है तो उसकी वजह से जो है हमारा सिलेंडर ब्रस्ट कर सकता है। तो अब सबसे पहले देखेंगे कि ब्रस्टिंग फोर्स क्या होगा। तो जो ब्रस्टिंग फोर्स होगा वो ब्रस्टिंग फोर्स इतना ही होना चाहिए जितना कि उसमें स्ट्रेसेस इंड्यूज हो रहा है, वो स्ट्रेसेस की कैपेसिटी मैक्सिमम कंप्रेसिव स्ट्रेस या मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस की वजह से जो लोड उसको गेन कर सकता है, जो फोर्स उसमें डेवलप हो सकता है उस फोर्स से ब्रस्टिंग फोर्स कम होना चाहिए। तो ब्रस्टिंग फोर्स पहले देखते हैं, आपको पता है ब्रस्टिंग फोर्स होगा ड्यू टू इंटरनल फ्लूइड प्रेशर। तो द ब्रस्टिंग विल टेक प्लेस इफ द फोर्स ड्यू टू इंटरनल फ्लूइड प्रेशर एक्टिंग वर्टिकली अपवर्ड एंड डाउनवर्ड इज मोर देन द रेजिस्टिंग फोर्स। रेजिस्टिंग फोर्स क्या होगा, रेजिस्टिंग फोर्स या तो हो सकता है पिस्टन की वजह से लगा हुआ फोर्स या तो सरकम या तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस की वजह से लगा हुआ फोर्स। और आपको पता है स्ट्रेस के ड्यू टू स्ट्रेस द फोर्स इज इक्वल टू स्ट्रेस इनटू एरिया। तो स्ट्रेस एंड एक्टिंग हाउ मच एरिया इट गवर्न, तो रेजिस्टिंग फोर्स ड्यू टू सरकमफेरेंशियल स्ट्रेस सेटअप इन द मटेरियल। तो आप जैसे फिगर देख पा रहे होंगे तो फिगर में जो येल्लो हाईलाइट जो आपको वाइट कलर का जो स्ट्रिप बनाया गया है वाइट कलर का जो हाईलाइटेड किया गया है ये आपका एरिया है रेजिस्टिंग फोर्स का एरिया है। इसी एरिया में आपका लगता है
इसी एरिया में आपका लगता है सिग्मा एल, मतलब लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। और आगे अभी देखोगे कि हुप स्ट्रेस का जो होगा उसका जो एरिया क्या होगा। तो यहाँ पे पी जो प्रेशर लग रहा है यहाँ पे, जैसा कि आप देख नहीं पा रहे होगे, जो पी प्रेशर लग रहा है, ये पी प्रेशर क्या है, ये पी प्रेशर है आपका इंटरनल फ्लूइड प्रेशर, और सिग्मा सी है सरकमफ्रेंशियल स्ट्रेस। तो सरकमफ्रेंशियल स्ट्रेस का जो आपका जो वो है एरिया है, वो एरिया इस फिगर में बताया गया है, आगे भी इस फिगर में बताया जाएगा। तो देखेंगे आगे इसके, ये देखिए जो ये जिस पे जो है परपेंडिकुलर एरो बना हुआ है, जिस एरिया पे परपेंडिकुलर एरो बना हुआ है, मतलब अगर मैं इसको हाईलाइट करके आपको दिखाता हूँ, तो अभी मैं हाईलाइट इसको कर देता हूँ। ये जो एरिया आपका बना है, ये एरिया इसी के परपेंडिकुलर है, तो ये आपका हुप स्ट्रेस का रीजन है, इसी पे हुप स्ट्रेस एक्ट करता है। और जहाँ पे आपका थिकनेस है टी, जो कि बहुत निग्लेक्टेबल है, इसको हम ले नहीं रहे। अब हम आगे देखेंगे, अब इसमें आपको वाइडली आपको इसमें देखने को मिल रहा होगा एक साथ कि सिग्मा सी एक्ट कर रहा है, इंटरनल फ्लूइड प्रेशर एक्ट कर रहा है एक सिलेंडर पे, और एक सिलेंडर का जो आपका लेंथ है, एक स्मॉल एलिमेंट लिया गया है डेल्टा एल या डी एल, थिकनेस आपकी टी है, जैसा कि फिगर में आपको बताया भी गया है। तो अगर हम इसका इवेल्युएशन करें, इवेलुएट करते हैं सर्कमफ्रेंशियल या हुप स्ट्रेस की, तो कंसीडर ए थिन सिलेंडर क्लोज एट बोथ एंड एट सब्जेक्टेड टू इंटरनल फ्लूइड प्रेशर पी एज शोन इन फिगर, डी डायमीटर है इंटरनल डायमीटर, स्मॉल टी है थिकनेस ऑफ द वॉल, एल है लेंथ ऑफ द सिलेंडर। आगे आप देखोगे ये फिगर वही है, टू डिटरमाइन द ब्रस्टिंग फोर्स अक्रॉस द डायमीटर। अब हम ब्रस्टिंग फोर्स डिटरमाइन करेंगे, तो एक स्मॉल लेंथ डी एल लेते हैं और एक एलिमेंट्री एरिया ले लेते हैं डी ए। तो फोर्स एलिमेंट्री एरिया का जो फोर्स होगा वो फोर्स होता है स्ट्रेस इनटू एरिया, तो जो फोर्स होगा वो रेडियल प्रेशर जो इंटरनल फ्लूइड प्रेशर रहेगा वही उसका स्ट्रेस होगा या प्रेशर होगा, और प्रेशर इनटू एरिया इज इक्वल टू होता है फोर्स। तो अगर डेल्टा एफ की बात करें, डेल्टा एफ मतलब स्मॉल फोर्स एक्टिंग ऑन द एलिमेंट्री एरिया, तो डेल्टा एफ इज इक्वल टू क्या होगा, पी अपॉन डेल्टा ए। तो अब डेल्टा ए आप निकालोगे तो क्या निकालोगे, डेल्टा ए निकालने के लिए आपको ये मैं हाईलाइट इसको कर देता हूँ ऐसे एक बार, आप इसको देखिएगा। ये अगर आपको निकालना हो जो शेडेड पोर्शन वैसे भी है, इसको निकालना हो तो इसके लिए आपको निकालना पड़ेगा, इसके लिए आपको निकालना पड़ेगा इसका पूरा का पूरा एरिया, पूरा का पूरा एरिया जो होगा वो होगा आर इंटू डी इंटू एल, डी एल इंटू डी थीटा, क्योंकि आर डी थीटा होगा डी एस और इंटू डी एल। ये आपका है, इधर अगर देखा जाए तो ये है डी एस, जो इधर वाला पार्ट है वो एलिमेंट्री एरिया का वो है डी एस, क्योंकि डी एस क्या होता है, डी एस क्या है कहा जाए तो रियर क्रोड है, चाप, चाप क्या होता है, रेडियस इंटू एंगल, तो रेडियस है आर, आर रेडियस है और एंगल कितना बन रहा है डी थीटा, तो रेडियस इंटू एंगल इक्वल टू डी एस, तो ये डी एस है। और इधर वाला क्या है, इस पोर्शन में आपका है डेल्टा एल डी एल। तो अगर पूरा हम एरिया, ये जो शेडेड एरिया लिया गया है, तो शेडेड एरिया का अगर हम टोटल एरिया लेते हैं तो क्या होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई, मतलब लेंथ इंटू हाइट, लेंथ इंटू विड्थ, तो लेंथ है डी एस, लेंथ है डी एल और विड्थ है डी एस, तो डी एस इंटू डी एल, या कह सकते हो आर डी थीटा इंटू डी एल, और इंटू इसी में प्रेशर का आप मल्टीप्लाई कर दिए पी, तो ये टोटल बन गया हमारा डी एफ, मतलब फोर्स ऑन एलिमेंट्री एरिया। अब फर्दर हम आगे देखेंगे ये क्या होगा, इसके बाद आर को हम डी बाई टू भी लिख सकते हैं, तो हॉरिजॉन्टली कंपोनेंट, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इस उसका क्या होगा, कॉस थीटा होता है,
तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इसका कॉस थीटा हो जाएगा, तो डेल्टा एफ एक्स एक्स डायरेक्शन में कॉस थीटा होगा। वर्टिकल कंपोनेंट कहा जाए तो डेल्टा एफ वाई इसी का साइन थीटा हो जाएगा, बाकी रिमेन कांस्टेंट है। आगे अगर हम देखेंगे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कैंसल आउट व्हेन इंटीग्रेटेड ओवर सेमी सर्कुलर पोर्शन एज देयर विल बी अनदर इक्वल एंड अपोजिट हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑन अदर साइड ऑफ द वर्टिकल एक्सिस, क्योंकि इसके नीचे भी ये जब हमने इसको वो कर दिया है लाइट अभी मार रहे हैं, ये चूँकि सेम ही तो है नहीं, ये पूरा का पूरा सिलेंडर है, तो नीचे जो है इसका हॉरिजॉन्टल से हॉरिजॉन्टल कैंसिल हो जाएगा, तो आपका टोटल डायमेट्रिका ब्रस्टिंग फोर्स कह सकते हो, ब्रस्टिंग फोर्स कहाँ से जीरो से पाई बाई टू तक पी डी बाई टू डेल्टा एल साइन थीटा इंटू टी थीटा। तो ये आपका जब इसको आप इंटीग्रेट करोगे जीरो से लेके पाई तक तो आ गया पी इंटू प्रोजेक्टेड एरिया ऑफ द कर्व्ड सरफेस। अब देखेंगे यहाँ पे ये आपका प्रोजेक्टेड एरिया बना हुआ है। अब रेजिस्टिंग फोर्स पहले देखा जाए क्या होगा, रेजिस्टिंग फोर्स ड्यू टू सरकमफेरेंशियल स्ट्रेसेस, तो सरकमफेरेंशियल स्ट्रेसेस के केस में क्या होगा रेजिस्टिंग फोर्स, आप देख रहे हो जहाँ पे एरो निकला है जहाँ हाईलाइटेड भी था, तो ये एरो निकला है, मैं इसको हाईलाइट एक बार करके दिखा देता हूँ, ये एरिया और ये एरिया, ये क्या होगा, ये जो एरिया होगा ये एरिया आपका होगा टी इंटू डी एल और इंटू टू टाइम्स कर देंगे, क्योंकि दो दीवारें हैं तो दोनों दीवार हो गया टू टाइम्स आप टी इंटू डी एल और इंटू स्ट्रेस का मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल फोर्स हो जाएगा। तो अंडर इक्विलिब्रियम होना चाहिए रेजिस्टिंग फोर्स इक्वल टू ब्रस्टिंग फोर्स, ब्रस्टिंग फोर्स हमने पहले निकाल लिया है कि पी इंटू डी इंटू डी एल होगा पी डी, और ये है टू इंटू सिग्मा टी इंटू टी इंटू डी एल, तो सर्कमफेरेंशियल स्ट्रेस जो होगा वो सिग्मा सी क्या हो जाएगा, अगर यहाँ से दोनों इक्वेट करते हैं तो होगा पी डी अपान टू टी, तो ये हमारा सर्कमफेरेंशियल स्ट्रेस का फार्मूला है पी डी अपान टू टी इन द केस ऑफ थिन सिलेंडर। थिन सिलेंडर के केस में जो है पी डी अपान टू टी होता है, और पी है इंटरनल फ्लूइड प्रेशर, डी है इंटरनल डायामीटर, टी है थिकनेस ऑफ द सिलेंड्रिकल वॉल एंड सिग्मा सी है सर्कमफेरेंशियल या हुप स्ट्रेस, ये आप नोट कर लीजिएगा, ये आपका फार्मूला है। एंड सेकेंड वन अब है आपका, सेकेंड वन आपका क्या है कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस फोर्स अब निकालते हैं उसी तरह से पिछला, फोर्स ड्यू टू फ्लूइड प्रेशर तो होगा पी इंटू एरिया ऑन पी इज एक्टिंग, तो एरिया जो होगा पी जो जिसमें एक्ट करेगा होगा डी इंटू एल डायामीटर और इंटू लेंथ, अभी आगे पीछे वाले फिगर में आप समझ गए होंगे, जो अब यहाँ पे पी एक्ट करेगा, अगर हम हाईलाइट करके आपको दिखाते हैं जो पी एक्ट करेगा वो कुछ इस रीजन में एक्ट करेगा, तो ये एरिया अगर प्रोजेक्टेड एरिया देखा जाए तो ये आपका प्रोजेक्टेड एरिया जो है ये क्या है आपका प्रोजेक्टेड एरिया, ये है लेंथ इंटू डायामीटर, तो एल इंटू टी, तो डी एल को आपने एल पूरा एल तो ले नहीं रहे हो, तो आप क्या करोगे पूरा लेंथ अगर की बात करें तो एल हो जाएगा और पूरा डायमीटर तो है ये डी, तो इंटू प्रेशर का मल्टीप्लाई कर दिए, ये हो गया आपका ब्रस्टिंग फोर्स। अब सर्कमफेरेंशियल स्ट्रेस की वजह से जो था एरिया वो था एल इंटू टी प्लस एल इंटू टी टू एल इंटू टी, तो अगर यहाँ पे इक्विलिब्रियम कंडीशन लगाते हो तो यहाँ पे हमारा वो भी पी डी अपन टू टी आ जाता है, तो उस केस में जो है हमारा ये लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस का देखोगे आप, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस जो एरिया जिस पे एक्ट करेगा वो एरिया आपका होगा ये वाला एरिया, तो ये एरिया कुछ ऐसा होगा जिस पे वो फोर्स एक्ट करेगा लॉन्गिट्यूडनली, वो इंटरनल फ्लूइड प्रेशर का जो एरिया होगा जिस पे वो एक्ट करेगा वो कुछ ऐसा होगा, इसका एरिया क्या होगा पाई बाई फोर डी स्क्वायर और इंटू पी, ये एरिया पूरा होगा इसी एरिया पर एक्ट करेगा तो ये होगा पाई बाई फोर डी स्क्वायर और इंटू पी, द फोर्स ड्यू टू प्रेशर ऑफ फ्लूइड एक्टिंग द एंड ऑफ द थिन सिलेंडर टेंड टू ब्रश द सिलेंडर एज शोन इन फिगर, तो एंड पे जो
एंड पे जो एक्ट करेगा जो प्रेशर, वही प्रेशर जो है तीन सिलेंडर को ब्रश करने की कोशिश करेगा जैसा फिगर में दिख रहा होगा। तो अब जो है कैसे निकाला जाए, तो ये आपका है, ये ब्रस्टिंग फोर्स है क्योंकि लॉन्गिट्यूडनल फोर्स जो होगा ब्रस्टिंग फोर्स वो होगा एंड ऑफ द सिलेंडर पे, तो सिलेंडर के एंड्स पे जो होगा वो एरिया मैंने आपको बता ही दिया, एरिया होगा पाई बाय 4 इंटू डी स्क्वायर और इंटू प्रेशर जो इंटरनल है वो आपका पी। अब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये जो वाइट कलर के स्ट्रिप से बना हुआ है ये वाला, तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन देखोगे तो होगा पाई इंटू डी इंटू डी। पाई इंटू डी इसका पेरीफेरी है, पेरीमीटर, एंड टी थिकनेस मल्टीप्लाई कर दिया टोटल एरिया, टोटल एरिया एरिया हो गया। अब इसी में सिग्मा एल लग रहा, तो सिग्मा एल लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस है जो मटेरियल ऑफ द सिलेंडर का, तो ये दोनों मल्टीप्लाई करेंगे तो सिग्मा एल जो था लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस था एक्टिंग ऑन द सिलेंडर मटेरियल। तो ये जो टोटल लॉन्गिट्यूडनल जो फोर्स होगा या फिर रजिस्टिंग फोर्स कर सकते हो ड्यू टू लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस वो होगा हमारा सिग्मा एल इंटू पाई इंटू डी इंटू टी। आगे देखो लिखा होगा सिग्मा एल इंटू पाई इंटू डी इंटू टी रजिस्टिंग फोर्स हो गए। अब फॉर द इक्विलिब्रियम कंडीशन टू रजिस्टिंग अगेंस्ट द ब्रस्टिंग, तो अगेंस्ट द ब्रस्टिंग जब हम करेंगे इसमें तो आप देखोगे दोनों को आप इक्वेट करोगे, तो जब आप दोनों को इक्वेट करते हैं तो देखोगे अंडर इक्विलिब्रियम ब्रस्टिंग फोर्स इक्वल टू रेजिस्टिंग फोर्स, या ब्रस्टिंग फोर्स शुड बी इक्वल टू रेजिस्टिंग फोर्स फॉर रेजिस्टिंग द सिलेंडर टू रेजिस्ट ब्रस्टिंग या टू प्रिवेंट ब्रस्टिंग, तो यह होना चाहिए दैट इज पी इंटू पाई बाई फोर इंटू डी स्क्वायर शुड बी इक्वल टू सिग्मा एल इंटू पाई इंटू डी इंटू टी, सो दैट लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस जो निकल के यहाँ से आएगा सिग्मा एल वो क्या होगा जाएगा हमारा पी इंटू डी बाई 40 पी डी बाई 40 इक्वेशन नंबर 2 है और यही है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस ऑन थिन सिलेंडर। तो ये भी आप नोट करके रख लीजिएगा कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस जो होता है पी डी बाई 40 जहाँ पे पी है इंटरनल फ्लूइड प्रेशर, डी है इंटरनल डायमीटर ऑफ द सिलेंडर एंड टी है थिकनेस ऑफ द सिलेंड्रिकल मटेरियल। अब अगर इक्वेशन 1 और 2 को हम कंपेयर करते हैं तो वहाँ पे आप देखोगे कि हुप स्ट्रेस या सिग्मा एच या सिग्मा सी जो होता है वो हो रहा है 2 times ऑफ लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, मीन्स दैट आपको स्टार्टिंग में डिस्कस किया गया था कि जो हुप स्ट्रेस होता है या फिर लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस होता है ये टेंसाइल इन नेचर होता है, मीन्स दैट कि थिन सिलेंडर में जो आपके स्ट्रेसेस आते हैं वो स्ट्रेसेस आपके सबसे ज़्यादा मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस की बात अगर आप करोगे तो वो होगा आपका हुप स्ट्रेस, हुप स्ट्रेस आपका मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस होता है जिसकी वैल्यू होती है पी डी बाई 2। तो कभी कभी ऐसे न्यूमेरिकल्स आ जाते हैं आपसे पूछा जाता है सिंपली कि मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस आपको डिटरमाइन करना है, ये नहीं बताया जाता है कि आपको हुप स्ट्रेस निकालना है या तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस निकालना है। तो मैक्सिमम अगर टेंसाइल स्ट्रेस आपसे पूछा जाता है तो सिंपली आप हुप स्ट्रेस फाइंड आउट करोगे, मीन्स दैट पी डी बाई 2G आप फाइंड आउट करोगे। तो आप देखोगे कि जो मैक्सिमम हुप स्ट्रेस होता है या मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस वो होता है सिग्मा सी इज इक्वल टू 2 times ऑफ लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस सिग्मा एल।
हाँ, तो जैसा इस फिगर में आप देखें तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस है PD/40, और आपका जो है अगर आप दूसरे तरीके से भी निकालते हो तो आप एक तरीके से ये भी निकाल सकते हो कि सीधा सीधा रेजिस्टिंग फोर्स इक्वल टू फोर्स ड्यू टू फ्लूइड प्रेशर दोनों को इक्वेट कर देते हो, तब भी वही आता है आपका PD/40। अब स्ट्रेन का एवेल्युएशन करेंगे, डिटरमाइन टू स्ट्रेन। अब जैसे अगर स्ट्रेस इंड्यूस हो रहा है किसी भी मटेरियल पे, तो बट ऑब्वियस कि इसमें स्ट्रेन भी डेवलप होंगे, और स्ट्रेन अलग अलग डायरेक्शन में होंगे। वो डायरेक्शन क्या हो सकता है, लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन, जिसकी वजह से जो लेंथ में स्ट्रेन होगा डेल्टा एल अपॉन एल हो सकता है। डायामीटर में भी स्ट्रेन आएगा डेल्टा डी अपॉन डी होगा, जैसा कि हुप स्ट्रेस की वजह से होता है। थिकनेस की स्ट्रेन भी आएगा, जिसको निगलेक्ट ही मानते हैं इस केस में, लेकिन चूंकि बाई एक्सियल स्ट्रेस सिस्टम है, मतलब कि दो डायरेक्शन में अगर स्ट्रेस लग रहा है तो तीसरे डायरेक्शन में भी स्ट्रेन होता है। तीसरे डायरेक्शन में जरूरी नहीं है कि स्ट्रेस हो ही, लेकिन इस केस में भी स्ट्रेस लगता है, स्ट्रेन होता है। तो अब एक एक करके देखेंगे। अब जब हम स्ट्रेन की एनालिसिस करते हैं तो देखते हैं कि ये जो थीन सिलेंडर है ये आपका बाई एक्सियल स्ट्रेस सिस्टम पे सब्जेक्टेड होता है, मतलब कि सिग्मा सी एंड सिग्मा एल। सिग्मा सी को सिंपली हम सिग्मा एच भी बोलते हैं, हुप स्ट्रेस या सर्कमफेरेंशियल स्ट्रेस, जैसे भी आप डिनोट करो। तो आप जैसे फिगर में देख रहे हो PD/2T एक्स डायरेक्शन में एंड वाई डायरेक्शन PD/4T। तो इस केस में जो है जैसा नीचे लिखा भी है, ए पॉइंट ऑन द सरफेस ऑफ द थिन सिलेंडर इज सब्जेक्टेड टू बाई एक्सियल स्ट्रेस सिस्टम, हुप स्ट्रेस एंड लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस म्यूचुअली परपेंडिकुलर टू ईच अदर एज शोन इन द फिगर। द स्ट्रेन ड्यू टू दीज स्ट्रेसेस दैट इज सर्कमफेरेंशियल एंड लॉन्गिट्यूडनल आर ऑब्टेन्ड बाई अप्लाइंग हुक्स लॉ एंड पॉइजन थ्योरी फॉर प्लास्टिक इलास्टिक मटेरियल। तो पॉइजन थ्योरी क्या कहती है? पॉइजन थ्योरी कहती है ईएक्स निकालना हो, ईएक्स इक्वल टू द सिग्मा एक्स माइनस म्यू सिग्मा वाई। तो अगर आपको ईसी निकालना है, ईसी मतलब एप्सिलॉन सी स्ट्रेन एट स्ट्रेन इन डायरेक्शन ऑफ हुप स्ट्रेस, तो ये होगा आपका सिग्मा सी अपान ई माइनस म्यू सिग्मा एल अपान ई। उसी तरह अगर हम सिग्मा सी को रिप्लेस करते हैं, तो सिग्मा सी को सिग्मा एल के टर्म में रिप्लेस करते हैं, तो टू टाइम्स होगा सिग्मा सी इक्वल टू टू टाइम्स ऑफ सिग्मा एल, तो होगा टू टाइम्स ऑफ सिग्मा एल बाई ई माइनस म्यू इंटू सिग्मा एल बाई ई। तो ये होगा म्यू सिग्मा एल बाई ई इंटू टू माइनस म्यू। ये आपका हो गया हुप स्ट्रेन या सर्कमफेरेंशियल स्ट्रेन। अब अगर हम सिग्मा एल को भी
हम सिंपलीफाई करते हैं तो सिग्मा एल इज इक्वल टू होता है पी डी अपन 40। तो सिंपली ये बन जाता है आपका यहाँ पे बॉक्स में जैसा दिखा है एप्सिलॉन सी इज इक्वल टू पी डी अपन 40 ई 2 माइनस डी। डेल्टा बी जो है डेल्टा डी जो है चेंज इन डायमीटर अगर है तो जो है आपका टोटल फाइनल सरकमफ्रेंस माइनस ओरिजिनल सरकमफ्रेंस अपान ओरिजिनल सरकमफ्रेंस, तो ये आपका यहाँ से डेल्टा डी अपान डी यहाँ से भी आपका निकल के आ जाता है एप्सिलॉन सी। अब लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन क्या है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन सिग्मा वाई अगर इसको बोलते हैं तो सिग्मा वाई क्या होता है, सिग्मा वाई मतलब 1 बाय ई सिग्मा वाई माइनस म्यू सिग्मा एक्स। उसी तरह लिखा है सिग्मा एल एप्सिलॉन एल इज इक्वल टू सिग्मा एल बाई माइनस म्यू सिग्मा सी बाई। तो यहाँ सिंप्लीफाई हुआ है जैसा कि आप देख पा रहे हो, ये आपका बॉक्स में आ गया, ये होता है डेल्टा एल बाई एल मतलब चेंज इन लेंथ, मतलब जो होता है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन जो होता है वो लेंथ के अलॉन्ग होता है। तो ये फार्मूला होगा पी डी अपॉन 40 1 माइनस 2 म्यू बायोमेट्रिक स्ट्रेन का। अब हम बायोमेट्रिक स्ट्रेन लिखेंगे डेल बी अपान बी, तो चेंज इन वैल्यू डेल्टा बी इक्वल टू फाइनल वैल्यू माइनस ओरिजिनल वैल्यू, तो ओरिजिनल वैल्यू वी होता है और एरिया ऑफ सिलेंडर सेल इनटू लेंथ तो होगा पाई डी स्क्वायर बाई 4 इंटू एल। फाइनल वैल्यू क्या होगा, फाइनल एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन माइनस फाइनल लेंथ, तो यहाँ से जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये होगा पाई बाई 4 डी स्क्वायर एल प्लस डेल डी स्क्वायर प्लस 2 एल डी डेल्टा डी प्लस डी स्क्वायर डेल्टा एल प्लस डेल्टा डी की स्क्वायर डेल्टा एल प्लस 2 डी डेल्टा डी इंटू डेल्टा एल। ये पाँच एल डिफ्रेंशिएट करोगे आप अगर वैल्यू को फार्मूले को तब भी ये आपका आ जाएगा। तो स्मॉलर क्वान्टिटी अगर निगलेक्ट करें मतलब डेल्टा डी के स्क्वायर को या फिर जो भी डेल्टा डी के स्क्वायर के साथ डेल्टा एल का मल्टीप्लाई हो या तो एल का मल्टीप्लाई हो या तो डेल्टा डी हो क्योंकि तो बहुत स्मॉल क्वांटिटी होती है, तो फाइनल हमारे पास जो आएगा वैल्यू होगा पाई बाई 4 डी स्क्वायर एल टू एल डी डेल्टा डी प्लस डी स्क्वायर डेल्टा एल। चेंज इन वैल्यू आपका सिंपली निकल के आ गया यहाँ पर उसी तरह, तो डेल बी अपन बी इज इक्वल टू आपका आ गया यहाँ पे चेंज वैल्यू में अपन ओरिजिनल वैल्यू, तो ये आपका हो गया जब सिंप्लीफाई करोगे तो आता है डेल्टा एल अपन एल प्लस 2 टाइम्स ऑफ डेल्टा बी अपन बी, या तो कह सकते हो 1 टाइम्स ऑफ लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन प्लस 2 टाइम्स ऑफ टोप स्ट्रेन, तो डेल्टा बी अपन बी होगा अगर दोनों को अगर एक साथ लिखा तो जैसा यहाँ लिखा है एप्सिलॉन एल प्लस 2 टाइम्स ऑफ एप्सिलॉन सी। फार्मूला दोनों का हम अलग अलग रखते हैं, दोनों का फार्मूला आता है तो डेल्टा बी अपन बी हो जाता है पी डी अपन 40 5 माइनस 4 म्यू, ये फार्मूला आपका चेंज इन वैल्यू में बायोमेट्रिक स्ट्रेन। अब मैक्सिमम सीयर स्ट्रेस बाई एक्सियल स्ट्रेस सिस्टम के केस में अगर सिग्मा सी और सिग्मा एल सब्जेक्ट है कोई मटेरियल तो उस केस में मैक्सिमम सीयर स्ट्रेस क्या होगा,
मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस माइनस मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेस बाई टू। तो मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस आपको पता है रूट स्ट्रेस होता है, तो रूट स्ट्रेस माइनस लॉन्गिट्यूडिनल स्ट्रेस बाई टू। यहाँ से पी डी बाई टू की माइनस पी डी बाई फोर की बाई टू, तो यहाँ से पी डी बाई एट टी आएगा। तो ये आ गया सिंपली आपका मैक्सिमम सीयर स्ट्रेस जो होता है यहाँ पे, वो होता है पी डी बाई एट टी। अब इसी तरीके से